ये है नाइजीरिया का रियल किंग। युगांडा से है। ये बंदूक चला के दिखाएगा। क्या है, एक राउंड में एक ही फायर ये होता है। देखिए, देखिए एक राउंड में एक ही फायर होता है। चला के दिखाएगा। कोई खास नहीं लगी मुझे तो, बल्कि एक राउंड एक फायर। देखो आगे क्या करता है। पूरा हिल जा रहा है। ये नाइजीरिया का है। छोटी छोटी अच्छा, छोटी छोटी और भी तोपें रखी हुई हैं।